এই শালা আমার এলাকায় তুই আমার সামনে থেকে ঠিকঠাক বাড়ি চিনে যেতে পারবি তো শালা এক পেছে তোর চোখে মুখে ধোঁয়া করে দে বক্সের সামনেই আমার নামটা লেখা আছে, ঠিক করে দেখে নিয়ে এখান থেকে কেটে পড় তা না হলে শালা চাঁদা তুলে কেলাবো। इस इलाके में एक ही आदमी पावरफुल है और वो मां साउंड प्रेजेंट। हमारे नाम की सुपारी खाने वाले को जिंदगी भर दांत चबाने पड़ेंगे। ये तो हमारे एक छोटे से पीने वाले पाइप का सवाल था। अधूरे में ही हथियार डाल दी। अब आयो हाथ में। ये तो हमारे एक छोटे से पीने वाले पाइप का सवाल था। अधूरे में ही हथियार डाल दी। अब आयो हाथ में। अधूरे में ही हथियार डाल दी। हमारे नाम की सुपारी खाने वाले को जिंदगी भर दांत चबाने पड़ेंगे। अब आयो हाथ में। इस इलाके में एक ही आदमी पावरफुल है और वो मां साउंड प्रेजेंट। अधूरे में ही हथियार डाल दी। मां साउंड प्रेजेंट।